Hello students, today we will learn group discussion. Now what is group discussion? This I have taken writing skills part, class 12 English textbook mein, third section which is there, it is all writing skills. Out of that I have already covered 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5. So if you have missed it, you have not seen, please visit my YouTube channel Learn with BS, you will find it there. So today we will do 3.6 writing skill, which is on the group discussion. Now in this video I have covered this writing skill explanation along with the solved examples, and also I have covered your brainstorming part. So if you are new to my channel, let me tell you, any grammar explanation videos you want, writing skill videos you want, or any academic English chapters explanation you want, you can visit to my YouTube channel Learn with BS. You will find everything there. As I told you, 3.5 tak I have already covered, so you can visit, or even for lesson explanation etc. you will get it. So let's start with group discussion. 3.6 group discussion. First of all, what is group discussion? What is debate? Let me tell you, don't get confused. Till now you used to get debate. Debate is between two parties. Now both the parties have opposite opinion. Ek for mein baat karte hai topic ke, ek against mein baat karte hai. But group discussion, it is a group of people talking, discussing on only one topic. Aise kuch bhi nahi hota hai ki pros and cons discuss karte hai, aise kuch nahi hai. So group discussion, how is it beneficial? It helps by offering different perspectives. It improves one's analytical skills. It improves one's speaking and listening skill. आप दो सामने वाले को सुनते हो फिर बोलते हो तो आपकी listening skill भी improve होती है, speaking skill भी improve होती है. आप analyze करते हो वो topic को, detail में deep में जाते हो तो वो भी सीखते हो. Plus हर किसी का सोचने का तरीका अपना है different angle से, तो you learn different perspectives also. Now what are the different perspectives? Geographical perspective, political, economical, cultural perspective. देन यूजेस क्या होती है, कहाँ पर आप यूज़ करोगे? ग्रुप डिस्कशन सीख लिया, बट हाउ विल यू यूज़, वेयर विल यू यूज़ इट? सो इन जॉब इंटरव्यूज जनरली यू हैव टू गिव द GD राउंड देना पड़ता है, या कभी फैमिली डिसीशंस चल रहे हैं, दैट टाइम यू नीड टू हैव GDs, ग्रुप डिस्कशन. बिजनेस प्रोजेक्ट प्लानिंग में, स्ट्रेटजी बिल्डिंग एंड टीम स्पोर्ट्स, ऐसी जगहों पर आप इसका, इफ़ यू आर गुड एट ग्रुप डिस्कशन, यू कैन मेक यूज़ ऑफ दिस. A group discussion is a formal discussion conducted on a topic among a group of 10 to 12 participant. कोई भी एक particular topic दिया जाता है, they will be given a topic, उसके ऊपर discussion चलता है. The discussion is usually 10 to 15 minutes. Okay. अभी group discussions, topics, four kinds of group discussions. जैसे factual, for example, plastic should be banned. Social or political issue, like moral policing. Then abstract topic it can be, like for example conscience. Case study based, yani where the group discusses a case study and analyzes it or offers solution. So four kinds of GDs are there. Group discussions are one of the effective interactive methods of classroom learning. They are used to select candidates for different courses और फॉर जॉब बाय एम्प्लॉयर. जब भी आप जॉब के लिए जाते हो या कोई कोर्स के लिए स्टडी करने जाते हो तो आपको GD राउंड देना पड़ता है. नाउ डेज मोस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूट्स, मोस्ट ऑफ द फर्म्स, कंपनीज, दे हैव मेड इट कंपलसरी कि आपको ग्रुप डिस्कशन देना है. दे सी लाइक इवन इफ यू पास इन राइटिंग एग्जाम और एनी स्किल एग्जाम, बट यू हैव टू फेस GD राउंड ऑल्सो. सो मैनी स्टूडेंट्स हैव सीन दे आर नॉट गुड एट GDs, तो ये राउंड वो क्लियर नहीं कर पाते हैं. सो नाउ दिस हैज़ बीन इंक्लूडेड इन योर अकेडमिक इंग्लिश में ही डाल दिया है ये राइटिंग स्किल में, सो दैट यू लर्न दिस स्किल ऑल्सो. फिर आपको आगे चल के जॉब के लिए या फर्दर स्टडीज़ के लिए प्रॉब्लम नहीं होता है. नाउ एज यू नो, कम्युनिकेशन इज़ अ टू वे प्रोसेस. आप बोल रहे हो, सामने वाला सुन रहा है, फिर सामने वाला सुन के फिर वापस वो बोल रहा है, तो लाइक दिस इज़ अ टू वे प्रोसेस. तो इसमें यू हैव टू कीप टेक केयर ऑफ सर्टन थिंग्स. जब भी सामने वाला बोल रहा है या कभी आप बोल रहे हो, यू हैव टू बी वेरी पोलाइट, यू हैव टू बी वेरी फॉर्मल. तो सर्टन थिंग्स बिफोर वी स्टार्ट विद द ग्रुप डिस्कशन, लेट अस लर्न सर्टन थिंग्स व्हिच यू हैव टू
टेक केयर ऑफ, जैसे द लैंग्वेज ऑफ ग्रुप डिस्कशन. हियर आर सम एक्सप्रेशंस यू कैन यूज टू परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस ड्यूरिंग अ ग्रुप डिस्कशन. अभी आपको अपना ओपिनियन बताना है, ठीक है. हम अपना ओपिनियन किसी के ऊपर थ्रस्ट नहीं कर सकते. आपकी सोच अलग है, सामने वाले का पर्सपेक्टिव अलग है, उसकी सोच अलग है, तो हम किसी के ऊपर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते. तो जब भी आपको अपना ओपिनियन देना है, यू शुड से आई बिलीव, आई थिंक, कुड आई मेक अ पॉइंट प्लीज, इन माई ओपिनियन, इट सीम्स टू मी. तो दिस इज़ हाउ इट इज़ अ पोलाइट वे ऑफ एक्सप्रेसिंग योर ओपिनियन. आप जीडी कर रहे हो, बट दैट सेम टाइम यू हैव टू सी कि आप बोल जब भी रहे हो तो यू आर वेरी फॉर्मल, यू आर वेरी पोलाइट. सो यू शुड कीप इट इन माइंड दीज थिंग्स. ऑल्सो अभी आप किसी से अग्री कर रहे हो तो यू हैव टू शो योर अग्रीमेंट, यू हैव टू एक्सप्रेस योर अग्रीमेंट. तो हाउ विल यू एक्सप्रेस? एब्सोल्यूटली यू आर राइट, आई फुल्ली अग्री विथ यू, आई गो विथ यू. लाइक दिस यू हैव टू अग्री विथ अ पर्सन. नाउ वेन यू डोंट अग्री विथ अ पर्सन, यानी यू डिसअग्री विथ अ पर्सन, तो यू डोंट हैव टू डायरेक्टली क्रिटिसाइज, यू डोंट हैव टू बी इम्पोलाइट. जो डिसअग्रीमेंट है वो भी आपको पोलाइटली बतानी है, पोलाइटली दिखानी है. जैसे आई एम अफ्रेड, आई डोंट अग्री विथ यू, आई एम सॉरी, बट आई सी इट इन अ लिटल डिफरेंट वे. आई कैन सी योर पॉइंट, बट यू मे हैव समथिंग देयर, बट आई रिस्पेक्ट योर पॉइंट ऑफ व्यू, बट आई एम सॉरी, आई कांट गो अलॉन्ग विथ यू. कि इस तरह से आप अपना डिसअग्रीमेंट दिखा रहे हो. वॉट आई मीन टू से, यू हैव टू बी वेरी पोलाइट. सजेस्टिंग, आपको कुछ सजेशन देना है आपके ग्रुप मेंबर्स को. आई थिंक वी शुड, लेट्स, डोंट यू थिंक वी कुड, वाई डोंट वी, कुडेंट वी. सो लाइक दिस यू हैव टू गिव सजेशन. अभी समटाइम्स यू हैव टू टेक अपोजिट पर्सन्स ओपिनियन, आपके टीम मेंबर्स का ओपिनियन लेना है. तो हाउ यू शुड आस्क, वट इज़ योर ओपिनियन ऑन, वट डू यू फील अबाउट, आई वंडर वॉट यू थिंक अबाउट, आई वुड लाइक टू नो योर स्टैंड ऑन. दिस इज़ द वे यू हैव टू आस्क फॉर ओपिनियन. अभी कभी कभी ऐसे होता है ड्यूरिंग द डिस्कशन यू डोंट वॉन्ट टू वेट फॉर द पर्सन टू स्टॉप. आपको बीच में ही लग रहा है मैं उसको इंटरप्ट करूँ और ये ऐसे बोलूँ. तो जब भी आप किसी को इंटरप्ट कर रहे हो, दैट टाइम ऑल्सो यू हैव टू सी दैट यू आर वेरी पोलाइट. सो हाउ विल यू इंटरप्ट? I am sorry to interrupt, but excuse me, could I add something please? That's true, sorry, but so like this, जो interrupt भी कर रहे हो, सामने वाले को disturb भी कर रहे हो, तो थोड़ा polite way में. वैसे ही अगर आपको कोई interrupt कर रहा है और आप interrupt होना नहीं चाहते हो, आप चाहते हो कि मुझे अपनी point finish करनी है, तो वो भी आप सामने वाले को abusive language नहीं use कर सकते हो. क्या बोलोगे आप when you don't want to get interrupted? Just a moment please. Could I finish what I'm saying? If you would just let me finish, could you wait for a minute please? तो politely सामने वाले को रोकना है आपको interrupt कर रहा है. तो जब ही आपको अपना GD conclude करना है, end करना है, तो short में हम सब points बोल देते हैं. जैसे to summarize, to conclude, we can conclude by saying, let's run quickly through the main ideas before concluding the discussion. So you saw these are the certain things you have to keep it in mind when you are speaking, when you are listening, when you are giving opinion, when you are interrupting, you are agreeing, you are disagreeing. Okay, so now let's see one simple discussion. Now 4-5 members rahenge, aapko exam mein jo milega, 4-5 members will be there who will be discussing. Then there will be evaluator. Abhi evaluator start karega bolne se, you are all been given a few minutes to think on your topic for today's group discussion, which is, do you think teenagers should be given a separate mobile phone? You may now begin the discussion. Who would like to start? Abhi evaluator pehle subject dega, topic dega, few minutes dega, aap socho uske bare mein aap kya bolna chahte ho. Then he will tell you to start. Aur kaun start karega? To kisi koi bhi ek jan start karega. And then others will follow. जैसे मनीषा ने start किया, I think the topic of this discussion is very relevant to all of us here. As teenagers, we are so fond of our mobile phones and its different features that have become irresistible to us. I feel mobile phones are quite necessary. They are quite helpful for educational purpose. We can get support for their various subjects just at the click of a button. अभी मनीषा ने अपना opinion एक्सप्रेस किया. देन अनामिका वॉन्ट्स टू से समथिंग.
आई ऑल्सो अग्री विद सुहासिनी बिकॉज नाउ अ डेज पीपल यूज स्मार्टफोन्स एंड दे कैन गेट एक्सेस टू एनी इन्फॉर्मेशन दे वॉन्ट लाइक ट्रैवल इन्फॉर्मेशन रेसिपीज कोर्सेज कॉलेजेस एक्सेट्रा. तो दोनों भी सोचती हैं कि मोबाइल फ़ोन होना ही चाहिए स्टूडेंट को. अभी लेट्स सी व्हाट डज जॉन से. येस आई वुड लाइक टू ऐड टू इट. आई डोंट थिंक स्टूडेंट्स यूज़ द मोबाइल फोन्स ओनली फॉर सीकिंग यूजफुल इन्फॉर्मेशन. दे यूज़ इट फॉर एंटरटेनमेंट टू. दे लिसन टू सॉन्ग्स वॉच मूवीज एक्सेट्रा. आई एम अफ्रेड दे सी अनसुटेबल थिंग्स टू. मोरीवर दे स्पेंड लॉन्ग आवर्स ऑन फोन. अभी देखो दो लोगों ने फेवर में बात किया बट इसको लगता है नहीं काम की चीज़ तो होती है बट टाइम पास भी बहुत होता है. आंखें खराब होती हैं. वो लोग लॉन्ग आवर्स अपने वेस्ट कर देते हैं मोबाइल में खो जाते हैं. तो सम पीपल विल बी टॉकिंग इन फेवर सम विल बी टॉकिंग अगेंस्ट. येस दीपक यू आर एब्सोल्युटली राइट बट आई थिंक पेरेंट्स हैव मेड देम अवेयर ऑफ द अब्यूजेज ऑफ द मोबाइल एंड दे आर मैच्योर इनफ टू अंडरस्टैंड हाउ टू यूज़ द मोबाइल फोन्स प्रोडक्टिवली. अब इसको लगता है बच्चे मैच्योर हो गए हैं उनको पता है ऐसे टाइम वेस्ट नहीं करना है. सो लाइक दिस 4-5 पार्टिसिपेंट्स विल बी देयर. ईच वन विल एक्सप्रेस देयर ओपिनियन. फर्स्ट इवेल्यूएटर ने बोला लास्ट में भी इवेल्यूएटर ही बोलेगा. ऑल राइट एवरी वन योर टाइम इज़ नियरली अप. कुड समवन कंक्लूड प्लीज़. यानी अभी इन शॉर्ट पूरा जिस्ट बताएगा जो भी डिस्कशन हुआ उसका जिस्ट बताएगा शॉर्ट में बताएगा. तो जॉन इज सेइंग Taking the points into consideration, mobile is a good and useful tool, but a time period should be allotted to the students to use mobile so that students do not become couch potatoes. Eye problems, posture problems, psychological problems have increased. They sometimes become violent if mobile phones are taken away from them. They can use these phones, but they should be made to use them judiciously. पूरा जो discussion है वो उसने short में gist में बताया. ज़रूरी भी है but उनको टेक केयर करना है कि अननेसेसरी दे डोंट क्रिएट प्रॉब्लम फॉर देमसेल्व्स. ठीक है. सो दिस इज़ हाउ जी डी इज. सो इफ यू सी इट स्टार्टेड विद इवेल्यूएटर. उन्होंने टॉपिक दिया. इट ही और शी गेव देम सम टाइम टू थिंक. देन 3-4 मेंबर्स जो भी हैं उन्होंने डिस्कशन किया. देन लास्ट में अगेन इवेल्यूएटर विल से कि हु विल गिव द जिस्ट हु विल कंक्लूड. तो वन ऑफ द पार्टिसिपेंट विल गिव कंक्लूडेड गिविंग द जिस्ट. सो दिस इज़ हाउ यू हैव टू राइट group discussion in your exam. It will have 4 marks. Now brainstorming mein you have been given Rama, Asif, Rachna and Arav are participating in a group discussion. Now see exam mein you will be given names also. To kitne naam diye? Rama, Asif, Rachna, Arav, 4 students, 4 people. Names will be given to aapko wahi likhne hain exam mein. The evaluator has given them a topic. Teenagers are more inclined towards junk food nowadays. बच्चे आजकल के बहुत जंक फूड खाते हैं. समोसा, वड़ा पाव, पिज़्ज़ा, बर्गर. राइट सुटेबल डायलॉग फॉर ईच पार्टिसिपेंट गिविंग हिज और हर ओपिनियन ऑन द टॉपिक. अभी डिस्कशन चल रहा है जंक फूड के ऊपर. तो अभी देखो स्टार्टिंग जो होगी इवेल्यूएटर यू हैव ऑल बीन गिवन अ फ्यू मिनट्स टू थिंक ऑन योर टॉपिक फॉर टुडेज ग्रुप डिस्कशन विच इज़ टीनेजर्स आर मोर इंक्लाइंड टूवर्ड्स जंक फूड. यू मे नाउ बिगिन द डिस्कशन. हु वुड लाइक टू स्टार्ट. अगेन जो था स्टार्टिंग में इवेल्यूएटर टॉपिक देगा उनको बोलेगा थोड़ी देर आप सोचो. देन ही विल आस्क देम टू स्टार्ट. फिर रामा का एक डायलॉग, असिफ का एक डायलॉग, अरव का एक डायलॉग, रचना का एक डायलॉग. सी नेम्स आर ऑल्सो गिवन सो यू हैव टू यूज़ ओनली दोज. जितने भी नाम आपको दिए हैं एग्जाम में आपको उतने ही नेम्स लिखने हैं. उसमें कुछ भी रिड्यूस नहीं करना है, ऐड नहीं करना है. स्टार्टिंग में इवेल्यूएटर उनको टॉपिक देगा, फिर चारों का एक एक डायलॉग लिखा, फिर इवेल्यूएटर प्लीज़ कंक्लूड, फिर आरव जो है वो कंक्लूड कर रहा है इसके ऊपर. सो दिस इज़ हाउ क्वेश्चन विल बी गिवन इन योर एग्जाम. इट विल हैव 4 मार्क्स. सो दिस इज़ हाउ यू हैव टू राइट द आंसर. आई होप इट इज़ क्लियर हाउ टू राइट द आंसर. इफ़ यू हैव एनी कमेंट्स, इफ़ यू हैव एनी डाउट्स, यू कैन राइट इन द कमेंट सेक्शन. नाउ सम मोर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आर देयर इन दिस. सो आई हैव गिवन द सोल्यूशन, यू कैन गो थ्रू इट इन केस इन एग्जाम इफ यू गेट एनी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन. जनरली इट डजेंट कम बट इवन दिन you should be on the safer side. Students, I need not explain, it is just objective type question answers. You can just note it down. अगेन ग्रुप डिस्कशन हेल्प्स अस टू अनरैवल दी फॉलोइंग पर्सनैलिटी ट्रेट्स. पर्सनैलिटी ट्रेट्स यानी पर्सनैलिटी की क्वालिटीज़.
क्या करती है, जैसे पर्सनालिटी ट्रेट्स, क्रिटिकल थिंकिंग, कम्युनिकेशन स्किल्स, क्रिएटिव थिंकिंग, लीडरशिप स्किल्स। अभी मैच द फॉलोइंग, जैसे डिस्कस, डिस्कस का मतलब क्या होता है, टू टॉक अबाउट अ सब्जेक्ट विद समवन एंड टेल ईच अदर योर आइडियाज एंड ओपिनियंस। आर्ग्यू, व्हाट इज आर्ग्यूमेंट, एक्सप्रेस ऑपोजिट व्यूज इन अ हीटेड और एंग्री वे। डेलिब्रेट क्या होता है, एंगेज इन लॉन्ग एंड केयरफुल कंसिडरेशन। रीइटरेट का मतलब होता है से समथिंग अगेन एंड अगेन अ नंबर ऑफ टाइम्स। एम्फेसाइज का मतलब होता है गिव स्पेशल इंपॉर्टेंस और वैल्यू टू समथिंग इन स्पीकिंग और राइटिंग, एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंस देना। दीज मे कम इन योर ऑब्जेक्टिव टाइम। आफ्टर दैट यू हैव ग्रामर सेक्शन, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच। सो यू विल फाइंड अ सेपरेट वीडियो, इफ यू गो टू लर्न विथ BS माई यूट्यूब चैनल प्ले लिस्ट में यू विल फाइंड इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर में दिस डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच टॉपिक इज वेल एक्सप्लेन विथ ऑल टाइप्स ऑफ सेंटेंसेज, सो यू कैन रिफर टू दैट। लर्न विथ BS यूट्यूब चैनल पे गो टू प्ले लिस्ट, एंड इफ यू वॉन्ट डायरेक्ट लिंक प्ले लिस्ट में इंग्लिश ग्रामर में डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच, इफ यू वॉन्ट आई विल गिव द डायरेक्ट लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। यू कैन डायरेक्टली क्लिक ऑन द लिंक ऑल्सो इफ यू डोंट वॉन्ट टू टेक ट्रबल ऑफ हंटिंग। ओके, सो विद दिस वी कंप्लीट द writing skill topic group discussion. I hope it was clear to you. Thank you for watching this video.